रास्ता खराब था, ये लगा था बड़ा मूड। मैंने बस ये सोचा होगा छोटा मोटा मोड़। हुआ जब ये हादसा और आया मुझे होश, तब जाके जाना बस यहीं तक थी रोड। माना मेरी गलती थी, मेरी थी सारी चूक, पर तेरी भी जब होती थी मुझे देती थी लुक्स। मैंने चाहा जब जाना मुझे कहानी की रुक, कुछ कहना था पर तूने कर दिया शुश। तू है बनी वजह मेरी सिस्कियों की, और मैं हूँ बेटा कारण तेरे हिचकियों की। तूने भी तो पल वो सारे मिस किए होंगे, पता नहीं था कि खेलिए इतने रिस्की।